ये जो पार्लियामेंट्री सेक्रेटरीज का विवाद केंद्र सरकार ने शुरू किया है, पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी क्या है पहले इसको समझ लेना चाहिए। कई सारे विधायक ऐसे हैं जो अपनी विधानसभा भी काम देख रहे थे विधानसभा का, और उनमें कई लोगों की स्किल्स है, कोई MBA है, कोई डॉक्टर है, कोई पढ़ा लिखा है अच्छा। तो दिल्ली सरकार ने सोचा कि हमें इन लोगों की सर्विसेज और भी दूसरे कामों के लिए इस्तेमाल करनी चाहिए। तो हमने उन विधायकों को अलग अलग काम दे दिए। किसी को कहा भी तुम स्कूल का काम देखा करो, तुम अस्पतालों का भी काम देखा करो, तुम सड़कों का काम देखा करो, तुम बिजली का काम देखा करो, तुम पानी का काम देखा करो। उनको सबको अलग अलग जिम्मेदारियां दे दी। उसको पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी कहते हैं। जो ऑर्डर हमने निकाला, ऑर्डर की कॉपी यही पड़ी होगी, ऑर्डर की कॉपी आप देख लीजिएगा। जो नोटिफिकेशन निकाला, उस नोटिफिकेशन में साफ साफ लिखा है, नो पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी विल बी एलिजिबल फॉर एनी रेम्यूनरेशन और एनी काइंड ऑफ पर्क। उसको कुछ नहीं मिलेगा, घोड़ा, गाड़ी, बंगला, पैसे, कुछ नहीं मिलेगा। वो किसी चीज के लिए एलिजिबल नहीं है। तो फ्री में बेचारे काम कर रहे हैं, फ्री में वो अपनी समाज सेवा कर रहे हैं। एक परवीन देशमुख है, उसको स्कूलों का काम दे रखा है। वो रोज सुबह बेचारा अपने पेट्रोल के पैसे से पैसे खर्च करके दिल्ली के सारे सरकारी स्कूलों में घूम के आता है। जो आप लोग देखते हो ना कई बार कि मनीष सिसोदिया जी ने रेड मारी, वो जो रेड मारते हैं मनीष सिसोदिया, उसके पहले का होमवर्क वो करके रखता है। वो घूम के आता है, जहां सरकारी स्कूल में उसे गड़बड़ मिलती है वो मनीष को फोन करता है, मनीष जाके रेड मारते हैं, उसको ठीक करते हैं। बताओ क्या गलत करता है। वो जो हमारा राजेश गुप्ता MLA है, उसको अस्पतालों का, सरकारी अस्पतालों का काम दे रखा है। वो सरकारी अस्पतालों में घूम घूम के रात को 2 बजे भी उसका फोन बजता रहता है। और लोग, कोई गरीब आदमी कहता है जी मेरा एडमिशन नहीं हो रहा, वो दौड़ा दौड़ा जाता है रात को 2 बजे, अपना पेट्रोल खर्च करके जाता है। बताओ क्या गलत काम कर रहा है। मोदी जी को क्या तकलीफ हो रही है। अब नरेंद्र मोदी जी कह रहे हैं इन सबको मैं काम नहीं करने दूंगा, इन सबको हटा रहे हैं, इन सबको डिस्क्वालीफाई कर रहे हैं। उनको किस चीज की तकलीफ हो रही है नरेंद्र मोदी जी को, तो इन सबको वो डिस्क्वालीफाई कर रहे हैं। मैं ये कहना चाहता हूं कि गुजरात में 5 पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी हैं, राजस्थान में पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी हैं, नागालैंड में 24 पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी हैं, पंजाब में 25 पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी हैं, पौंडीचेरी में पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी हैं, हरियाणा में पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी हैं, वेस्ट बंगाल में पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी हैं। उनको क्यों नहीं हटाते। और जो दूसरे राज्यों के पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी हैं वो 2-2, 3-3 लाख रुपए तनख्वाह ले रहे हैं। हमारे वाले फ्री में काम कर रहे हैं, कोई तनख्वाह नहीं ले रहे, और उसके बावजूद भी हमारे वालों के पीछे पड़े हैं नरेंद्र मोदी जी। क्यों पीछे पड़े हैं हमारे वालों के। दूसरे वालों को क्यों नहीं हटाते। हटे तो सारे हटे, सारे देश के सारे पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी हटा दो, सबका चुनाव करा लो, सबको कर लो डिस्क्वालीफाई। हमारे वालों के पीछे पड़े हैं, तो केवल दिल्ली की क्यों हटा रहे हैं। तो नरेंद्र मोदी जी, हिमाचल प्रदेश में पार्लियामेंट, हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस है, कांग्रेस वालों के पीछे नहीं पड़ते, केवल आम आदमी पार्टी के पीछे पड़ते हैं। क्यों। नरेंद्र मोदी जी को केवल आम आदमी पार्टी से डर लगता है। सोते जागते उठते बैठते केवल उनको आम आदमी पार्टी दिखाई देती है, उनको भूत की तरह हमको